हाय फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा जो सूखी खांसी की समस्या होती है उसके बारे में। मौसम ज्यों ही बदलता है तो सर्दी खांसी की जो समस्या होती है वो तुरंत से आ जाती है। तो आज मैं इसके बारे में आपको बताने वाला हूं कि अगर आपको सूखी खांसी की समस्या होती है तो आप कौन कौन से मेडिसिन का इस्तेमाल करें, और बहुत सारे लोगों को बहुत ज़्यादा दिनों से भी खांसी होने की समस्या होती है तो उसमें कौन कौन सी मेडिसिन का इस्तेमाल करें ताकि आपकी जो खांसी की समस्या है और जुकाम की समस्या है वो तुरंत से ठीक हो जाए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे दो प्रकार के मेडिसिन है। एक है पेक्सोक्लेब 625 mg और एक है कोरेक्स डीएक्स सिरप। तो इन दोनों मेडिसिन का आपको इस्तेमाल करना है। तो आइए जानते हैं कि इन मेडिसिन में कौन कौन सी मॉलिक्यूल का इस्तेमाल किया गया है, कौन सी ब्रांड की बनाई हुई प्रोडक्ट है, ताकि आपको मेडिसिन स्टोर से लेने में आसानी हो और इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है इसके बारे में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देखें तो ये जो पेक्सोक्लेब 625 mg की टैबलेट है ये एपेक्स की बनाई हुई एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इसके अंदर के मॉलिक्यूल की बात करें तो यहाँ पे एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम कैल्वोनेट इसके अंदर मिलाया गया है। यहाँ पे इसके मॉलिक्यूल की मात्रा की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे एमोक्सिसिलिन जो है वो 500 mg और पोटेशियम कैल्वोनेट जो है वो 125 mg मिलाई गई है, और दोनों मिलाकर 625 mg हो जाती है। इसकी प्राइस की अगर हम बात करते हैं तो इसकी प्राइस 113 रुपया है। और देखिए, इस प्रकार से इसके अंदर 6 टैबलेट हैं और ये 1 स्ट्रिप आपको 113 रुपये में आपको मिलती है। तो अब आइए बात करते हैं इस सिरप की, जो कि एक कप सिरप है। ये कोरेक्स डीएक्स सिरप फाइजर कंपनी की बनाई हुई एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। और इसकी अगर हम प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस जो है वो लगभग 100 रुपीज़ के आसपास है। देखिए, और इसके अंदर के मॉलिक्यूल की बात करें तो इसके अंदर दो प्रकार के मॉलिक्यूल का इस्तेमाल किया गया है। पहला है डेक्सामेथोप्रोन हाइड्रोक्लोराइड और दूसरा है क्लोरफेनाल्मिन। तो इस प्रकार से इसमें दो तरह के मॉलिक्यूल का इस्तेमाल किया गया है यहाँ। और ये जो सिरप है ये ड्राई कफ और कोल्ड में भी बहुत ही बढ़िया ढंग से काम करती है। तो अगर आपको ड्राई कफ की समस्या रहती है या फिर आपको कोल्ड कफ की समस्या रहती है तो वहाँ पे आप इन दोनों मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए जानते हैं कि इसका इस्तेमाल किस ढंग से करना है। लेकिन मैं आपको सबसे पहले बता देना चाहता हूँ कि जब भी आपको इस तरह की कोई भी सर्दी खांसी की समस्या हो या फिर कोल्ड की समस्या हो या फिर ड्राई कफ की समस्या हो तो आप पानी जब भी यूज करते हैं तो आप पानी गर्म करके ही इस्तेमाल किया करें। यहाँ पे इस सिरप की मैं बात करूँ तो इसको आपको 10 ml लेना है 3 टाइम। एडल्ट के लिए, एडल्ट जो हैं उनको 10 ml करके 3 टाइम इसका इस्तेमाल करना है इस कप सिरप का। और ये जो टैबलेट है पेक्सोक्लेब 625 mg, इसको आपको सुबह शाम एक एक टैबलेट इस्तेमाल करना है। और ध्यान रखें कि जब भी आप इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप का, तो इसके इस्तेमाल के बाद आपको आधे घंटे तक पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। तो इस ढंग से अगर आप इन दोनों मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी जो ड्राई कफ की समस्या है या फिर कोल्ड कफ की समस्या है वो आपकी ठीक हो जाती है। लेकिन एक बार आप इसके लिए डॉक्टर की भी सलाह जरूर ले लें ताकि आपको किसी भी तरह की कोई भी साइड इफेक्ट ना हो। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को अंतिम तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। धन्यवाद दोस्तों।